गीली खांसी के क्या लक्षण होते हैं? उत्तर जानने से पहले अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। उत्तर है गीली खांसी के कई लक्षण होते हैं, जैसे बलगम व कफ आना, छाती में जकड़न, घबराहट, सांस लेने में दिक्कत, गले में खराश, रात में खांसी का बढ़ना, बुखार, सिर दर्द होते हैं।